दोस्तों, अगर आपने गलती से भी इस पेड़ के पास जाकर अपना कान भी लगाया तो आपको भगवान श्री कृष्ण नजर आ जाएंगे। जी हाँ, मैं मजाक नहीं कर रहा, बल्कि वृंदावन के बंसीवट में मौजूद इस बरगद के पेड़ से आज भगवान श्री कृष्ण की बांसुरी की आवाज आती है। बताया जाता है कि जब भगवान कृष्ण छोटे थे उस समय वे इसी पेड़ की टहनी पर बैठकर अपनी गायों को बांसुरी बजाकर बुलाया करते थे। यही नहीं, बल्कि भगवान श्री कृष्ण अपना अधिकतर समय इसी पेड़ के आसपास बिताया करते थे और साथ ही साथ अलग अलग लीलाएं भी किया करते थे, जिसके चलते इस पेड़ के अंदर दिव्य ऊर्जा उत्पन्न हुई थी और भगवान श्री कृष्ण के बाद इस पेड़ के नीचे कई सारे ऋषि मुनियों ने बैठ तपस्या भी किया था, जिसके चलते ये आम सा दिखने वाला पेड़ एक चमत्कारी पेड़ बन गया। यहाँ तक कि कई सारे वैज्ञानिकों ने भी इस पेड़ के ऊपर रिसर्च किया और आखिरकार उन्होंने भी इस बात को मान ही लिया कि इस पेड़ के अंदर कोई ना कोई तो ऐसी एनर्जी जरूर मौजूद है, जिसके चलते इस पेड़ के अंदर से भगवान कृष्ण की बांसुरी की आवाज सुनाई देती है। इसलिए अगर आप कभी भी वृंदावन जाओ तो बंसीवट के इस बरगद के पेड़ के पास जरूर जाना। दोस्तों, कमेंट्स में राधे राधे जरूर